लुधियाना जिले के पिंड उदोवाल दे विच मेरा जन्म होया ते बचपन भी मेरा उस पिंड विच बीतिया। नाल दे पिंड 2 किलोमीटर दे उत्ते हाई स्कूल सी ते मुढ़ली विद्या जिहड़ी मेरी उत्थों शुरू होई और मैट्रिक तक मैं उस स्कूल विच पढ़िया। उस तो बाद हालात इदां दे सी, नेड़े कोई कॉलेज नहीं सी ते मैं प्राइवेट पढ़ना शुरू कीता और प्राइवेट ही मैं ग्रेजुएशन कीती। उस तो बाद जिहड़ा है मैं पोस्ट ग्रेजुएशन शुरू कीती पर वो विच्चे ही छड़ दित्ती, छड़नी पई, कोई हालात इदां दे सन। और ਇਹ ਤਾਂ ਮੁਕਤਸਰ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਔਰ ਵਿੱਦਿਆ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਅਤੇ ਚੂੰਕਿ ਮੇਰਾ ਬਚਪਨ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਤਿਆ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਸੁਥਰੀ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਆ, ਵਿਕਸਿਤ ਹੋਈ ਆ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਵਿਕਸਿਤ ਹੋ ਸਕੀ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਔਖਾ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਸ਼ਹਿਰੀ ਕਿਸਮ ਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਆ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਬੰਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ ਜਾਂ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਹਿਜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਓਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਹਿਜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਔਖਾ ਲੱਗਦਾ ਆ ਉਹਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰਨਾ। ਅਤੇ ਬਚਪਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਤੀ ਕੀਤੀ, ਆਪ ਹਲ ਵਾਹਿਆ ਬਲਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਫਿਰ ਟਰੈਕਟਰ ਵੀ ਚਲਾਏ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਫਸਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਕਣਕਾਂ ਬੀਜੀਆਂ, ਮੱਕੀਆਂ ਬੀਜੀਆਂ, ਗੁਡਾਈਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਪਸ਼ੂ ਰੱਖੇ ਘਰ 'ਚ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਠੇ ਤੱਥੇ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ। ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਖੇਡਾਂ ਗੁੱਲੀ ਡੰਡੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬੰਟਿਆਂ ਤੱਕ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਬੱਡੀ ਅਤੇ ਘੋਲ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਖੇਡਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਖੇਡਿਆ। ਅਤੇ ਪਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਵੀ ਸੋਚਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਤਮ ਵਿਸ਼ਲੇਸ਼ਣ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇੰਟਰੋਵਰਟ ਪ੍ਰਕਿਰਤੀ ਦਾ ਵਿਅਕਤੀ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਅਤੇ ਉਸ ਪ੍ਰਕਿਰਤੀ ਦੇ ਦਾ ਅਸਰ ਕਹਿ ਲਓ ਮੇਰੀ ਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ ਔਰ ਸਕੂਲ ਦੀ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਭੰਡਾਰ ਸੀਗਾ ਉਹ ਮੈਂ ਬੜੀਆਂ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਮਝ ਲਓ 2-3 ਜਮਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਸਕੂਲ ਦੀ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਇਸ਼ੂ ਕਰਵਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀ। ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸਨਾਤਨੀ ਹਿੰਦੂ ਪਰਿਵਾਰ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਜੁੜਿਆ ਰਿਹਾ। ਰਾਮਾਇਣ, ਮਹਾਭਾਰਤ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਮੈਂ ਬੜੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹ ਲਏ ਸੀ ਇਹ ਗ੍ਰੰਥ। ਅਤੇ ਸਕੂਲ ਦੀ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ ਤਾਂ ਲਗਭਗ ਕਾਫੀ ਸਾਹਿਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੈਂ 8ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦਿਆਂ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਸਾਹਿਤ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਸੀ। ਈਵਨ ਮੁਨਸ਼ੀ ਪ੍ਰੇਮ ਚੰਦ, ਸ਼ਰਤ ਚੰਦਰ, ਇਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵਾਕਫ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ 8ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਤੱਕ ਜਾਂਦਿਆਂ। ਅਤੇ ਉਸੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਘਟਨਾ ਇਹ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ, ਜਿਹੜੀ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਤਾਇਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਛ ਸਾਹਿਤ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਯਾਦ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਕਬਾਲ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਮਾਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ
तो मेरे बचपन तो ही मैनू नज़मां याद हो गई सन कि आया है आसमां से एक सितारा, कुछ इस तरह की नज़म सीगी। जुमन जा शम्मा जल रही है फूलों की अंजमन में, कुछ इस तरह की नज़म। तो इकबाल दियां नज़मां मैं बचपन दे विच साढ़े उत्थे एक खूह हुंदा सी, खूह उत्ते खड़ के बोलण लग पिया सीगा। तो हौली हौली साहित जिहड़ा है, कुछ तो मेरी प्रकृति इंट्रोवर्ट सीगी, कुछ मैं साहित पढ़ना शुरू कर दिता सीगा। साहित अध्ययन करद्या करद्या मैनू साहित दे विच बड़ियां दरवाजे खिड़कियां खुलदे नज़र आए। तो मैनू लगता कि उन्हें मेरी जिंदगी दे विच एक वड्डा मोड़ लै आंदा, ते मैं हर चीज़ नू बड़ी गंभीरता दे नाल लैण लग पिया। और जिहड़ी उम्र दे विच बच्चे खेडदे आ बहुत सारा कुछ, ते हौली हौली जिहड़ियां फिजिकल खेडां ने वो मैं खेडणियां छड्ड दित्तियां, और मेरा ज़्यादा वक्त जिहड़ा है किताबां पढ़न दे विच साहित अध्ययन दे विच बीतना शुरू हो गया। ते उन्हां दिनां दे विच रेडियो हुंदे सी, ते साढ़े घर भी जदों रेडियो आया उदों पिंड विच इक अद्धा ही रेडियो हुंदा सी, और वो पाकिस्तान दे नाल जंग दा जमाना सीगा। ते साढ़े घर च बहुत लोग इकट्ठे हो जांदे सी शाम नूं खबरां सुणन वेले, क्योंकि साढ़े पिंड दे बहुत सारे लोग फौज विच सीगे, ते इस करके जंग दे दौरान खबरां दा होर भी बड़ा महत्व हो जांदा। ते फिर उस तो बाद रेडियो दे विच साहित्यक प्रोग्राम आउणे, वह सुनते रहना। तो हौली हौली मैं ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस जी है वह सुननी शुरू कर दी, जिदे विच मैनू बड़ा आनंद आउण लग पिया, तो मैनू बड़ा चंगा लगन लग गया। तो उहदे बहुत सारे प्रोग्राम जिहड़े आ मैं मिस नहीं सी करदा। तो फिर उन्हां प्रोग्रामां दे विच मुशायरियां दी रिकॉर्डिंग आउण लग पई, ते वो रिकॉर्डिंग मैं बड़े ध्यान नाल सुणदा सीगा, मैनूं बड़ी चंगी लगदी सी। ते हौली हौली मैनूं पता नहीं लग्या कदों मैं शायरी वल मुतवज्जो हो गया और शायरी दा अध्ययन करना शुरू कर दिता। और उस अध्ययन वास्ते मैं खास तौर पर उर्दू जुबान सीखी, और चूंकि मुशायरियां दा प्रभाव कह लो ऑल इंडिया रेडियो तो सुनिया दा, ते मैनूं गज़ल ज़्यादा अच्छी लगनी शुरू हो गई उस दौर दे विच। ते फिर मैं उर्दू गज़ल दा अध्ययन करना शुरू किया, तो वह भी बड़ा निठ के किया। तो उर्दू गज़ल दे लगभग पुराने और समकाली शायर जिहड़े लगभग सारे शायर मैं पढ़े। तो फिर मैनू पता लग्या कि पंजाबी दे विच भी कुछ लोग जिहड़े आ उह गज़ल दे उत्ते काम कर रहे आ। तो वो दौर सीगा जदों अजीत अखबार दे विच गज़ल फुलवाड़ी छपदी हुंदी सी वीरवार नूं, ते उहदे विच दीपक जतोई साहब दा तबसरा छपदा सीगा, ते होर बहुत सारे शायरां दीआं गज़लां छपदियां सी। ते हौली हौली मैनूं लगा कि नहीं भी गज़ल दे उत्ते तां मैं भी कम कर सकदा, शायरी ते मैं भी कम कर सकदा। ते फिर मैं उस एंगल तों शायरी दा अध्ययन शुरू कर दित्ता, इल्मे अरूज़ दा भी अध्ययन किया, और फिर गज़ल कहनी भी शुरू की। ते उन्हां दिनों ची घटना ये हुई कि मैं जदों अध्ययन कर ही रहा सी उर्दू गज़ल दा, ते थोड़ा मैं पंजाबी गज़ल नूं भी पढ़ना शुरू कर दिता सीगा। ते मैं एक मौका ऐसा बनिया कि मैनू सरकारी नौकरी करन दा मौका मिलिया, ते मेरी पोस्टिंग अंबाले हो गई। ते पिंडों मैं जा अंबाले रहन लग पिया। ते अंबाले कुछ दोस्त इस तरह दे मिले जिन्हां नाल रल के मैं होर ज़्यादा उर्दू गज़ल दा खास तौर पर अध्ययन जिहड़ा है उस वेले मैं कीता। मिर्ज़ा गालिब नूं पढ़िया, मीर नूं पढ़िया, दाग नूं पढ़िया। तो इस क्लासिकी दौर दे शायरां तो बाद फिर मैं जिहड़े अगला प्रगतिवादी दौर दी शायरी हुई उह सारी स्टडी कीती। तो उन्हां दिनां दे विच फिर मैनूं लग्या कि हाँ ये गज़ल कही जा सकती है, मैं भी कह सकता हाँ। पहला मेरे मन में आया कि मैं उर्दू दे विच शायरी करा, फिर मैनूं लगा कि नहीं उर्दू विच तां शायरी हो ही रही है, तो पंजाबी दे विच क्योंकि मेरी अपनी जुबान है, तो उहदे विच अगर गज़ल हैगी है तो मैनूं पंजाबी दे विच गज़ल कहनी चाहीदी है, पंजाबी च काम करना चाहीदा।
तो मैं 2 साल नौकरी की सरकारी, उस तो बाद मैं छोड़ के आ गया। शायद मेरी तबीयत नौकरी के अनुकूल नहीं सी, जा नौकरी तबीयत के अनुकूल नहीं सी। तो 2 साल तो बाद मैं सेंट्रल गवर्नमेंट के विच सीगा, तो छड़ के मैं फिर पिंड आ गया। तो पिंड असी 1985 तक पिंड रहे हैं, 84 के अखीर तक। फिर असी जड़ा है माछीवाड़ा जिथे मैं अज रहना हाँ, तो इतने शिफ्ट हो गए। तो उदों तो लैके फिर असी इतने माछीवाड़े रहने। तो उस दौर मैं पता लग्या कि माछीवाड़े दे विच कोई साहित्य सभा जिहड़ी है वो काम कर रही है, जो फॉर्म हो रही है, नवी बन रही है। मैनू किसी का सुनेहा मिलिया, किसी नू कोई भिणक सी मेरी कि मैं भी कुछ ना कुछ माड़ा मोटा लिखता पढ़ता हाँ, तो उन्हें मैनू बुलाया। तो फिर साहित्य सभा माछीवाड़ा दे विच आ के मैं पहली रचना भी अपनी उदों मैं सुनाई उन्होंने, तो शायद उन्होंने चंगी लगी। तो फिर इत्थे बहुत सारे साहित्यकारां नाल जुड़न दा मौका मिलिया। तो फिर चल सो चल रहा, उदों तो लैके हुण तक मैं पंजाबी गज़ल दा विद्यार्थी भी रहा हाँ, तो साहित दीआं होर विधावां नूं भी पढ़न दा मैनूं काफ़ी मौका मिलिया। तो साहित्य सभा दे विच काम करना शुरू कर दिता। तो मैनू याद भी है, मैं पहली गज़ल जिहड़ी उदों पढ़ी सी साहित्य सभा दी पहली मीटिंग दे विच, उहदा मैनू लगता शायद एक अद्धा शेर मैनू याद होवे कि उहदा मतलब सीगा कि आउंदी है एक याद पुराणी शाम ढले, आउंदी है एक याद पुराणी शाम ढले, वगदा है अखां चो पानी शाम ढड़े। और ये मेरा ख्याल मतला सीगा उस गज़ल का, हुण शेर तो मैनू याद नहीं आ रहा, पर मैनू बड़ा सारी सुनन वालिया ने एप्रीशिएट किया, उन्होंने लगा कि ये है गज़ल दे नेड़े कोई गल। तो चूँकि मैं अरूज़ का अध्ययन उर्दू दे विच ही करना शुरू कर दिता सीगा, तो मैनू लगता सीगा कि गज़ल जिहड़ी है मैं शुरू तो ही एक गज़ल विधान दे अंदर रह के शुरू की है। लेकिन उस दौर दे विच सीखण वास्ते समकालियां कोलों बड़ा कुछ मिलिया, जिवें मैं जिक्र करिया हुणे कि अजीत अखबार दे विच एक पूरा जिहड़ा फीचर छपदा सीगा, इह एक प्रोग्राम ही सी पूरा, कि वीरवार नूं गज़ल फुलवाड़ी छपदी सी, उहदे विच बहुत सारे शायरां दीआं गज़लां उस वेले दीआं छपदीआं सीगीआं। तो अगले हफ्ते उन्हां गज़लों के उत्ते तबसरा दीपक जैतोई साहब का वो छाया हुंदा सीगा, तो उहदे कोलों बड़ियां चीज़ां सीखण वालियां हुंदियां सीगीआं। तो फिर मैनू उस दौर के बड़े शायरां नूं मिलण का मौका मिलता रहा, दीपक जैतोई साहब नूं मिलण का मौका मिलिया, प्रिंसीपल तख्त सिंह हुणां नूं मिलण का मौका मिलिया, डॉक्टर जगतार नूं मिलण का मौका मिलिया, तो होर बहुत सारे शायर उस वक्त जिहड़े काम करदे सीगे ते उन्हां नूं मिलण दा मैनूं मौका मिलदा रहा। तो उन्हां दीआं गज़लां भी मैं पढ़दा रहा, तो कुछ मैनूं काफ़ी अच्छियां भी लगदियां रहियां उह रचनावां। तो उस तों पहलां दे शायर जिहड़े सीगे साडे पहलां हो चुके शायर सी, उहनां नूं पढ़न दा भी मौका मिलिया मैनूं उस दौर दे विच। तो फिर मैनूं लग्गिया कि गज़ल जिहड़ी हैगी उहनूं मैं अच्छा अध्ययन कर सकदा, तो वह गज़ल के विद्यार्थी वजों मैं अपने आप को उस दौर दे विच लैना शुरू कर दिता सीगा। देखो इस तरह की कोई वड्डी घटना तो नहीं हुई, पर गाहे गाहे कई बार इस तरह हुंदा रहा, कुछ घरेलू स्थितियां, कुछ मुआशरे दियां समाज दियां भी हो सकदियां ने, कि कई बार हो जाना कि भई असी इन्ना काम करते हैं, जां साडे साहित्यकार साडे शायर इन्ना काम करते हैं, तो उन्होंने वो मरतबा जिहड़ा है समाज के अंदर हासिल नहीं हो रहा। तो कुछ हर व्यक्ति के अंदर एक इच्छा भी होंदी है भी उहदी कोई पछाण होवे, तो कई बार लगना कि साहित्य दे विच यार पछाण बनाउणी बड़ा औखा काम आ। तो लोग जिहड़े, चूँकि मैं उर्दू के जितों तक देखता सी, मैं बहुत सारे मुशायरे भी देखे सुने, तो उत्थे बड़ा जिहड़ा हैगा साडा शायर जिहड़ा हैगा उहदी बड़ी एक हीरो वाली स्थिति रहिंदी सी, एक सैलीब्रिटी जिवें कह सकदे उदां दी स्थिति रहिंदी सी।
ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਘੱਟ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਸੀਗੀ ਪਰ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਤ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਾਂ ਸਾਹਿਤ ਲਿਖਣਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਲਿਖ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਹ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਵਾਲਾ ਹੀ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਉਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਵੀਅਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਿਤ ਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਅਧਿਐਨ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਨਾਵਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਪਾਠਕ ਰਿਹਾ ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਨਾਵਲ ਦਾ ਕਾਫੀ ਅਧਿਐਨ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਾਹਿਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਉਰਦੂ ਸਾਹਿਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਬੰਗਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਨੁਵਾਦ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸ਼ਰਤ ਚੰਦਰ ਵਰਗੇ ਲੇਖਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਲਗਭਗ ਸਾਰਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਪਸ਼ਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਗਈਆਂ ਕਿ ਸਾਹਿਤ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਆ ਫਿਰ ਉਸ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਨੂੰ ਨਿਭਾਉਣ ਦਾ ਇੱਕ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਇੱਕ ਬਣ ਗਿਆ ਇੱਕ ਖਾਸਾ ਜਿਹਾ ਹੀ ਬਣ ਗਿਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ ਕਦੇ ਕਿ ਸਾਹਿਤ ਤੋਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਹੋਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗਜ਼ਲ ਦਾ ਔਰ ਗਜ਼ਲ ਦੇ ਦਾ ਅਰੂਜ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਹੈ ਇਹ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਗੀ ਗੱਲ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਭਾਸ਼ਾ ਔਰ ਵਿਆਕਰਨ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਣ ਕਿਉਂਕਿ ਭਾਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਕਸਿਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਔਰ ਉਹਦਾ ਵਿਆਕਰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਬਣਦਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਛ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਅਤੇ ਲਗਭਗ ਹੋਰਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਕਈਆਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਕਿ ਬਹੁਤਾ ਕਰਕੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਪਰਿਆ ਕਿ ਲੋਕ ਪਹਿਲਾਂ ਗਜ਼ਲ ਵੱਲ ਮੁਤਵੱਜੋ ਹੋਏ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵਿਆਕਰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਅਰੂਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਅਤੇ ਕੁਛ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਪਰਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੁਸ਼ਾਇਰੇ ਸੁਣਦਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗਜ਼ਲ ਪੜ੍ਹਨੀ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਧਾਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਦੋ ਤਰੀਕੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇੱਕ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਉਸਤਾਦ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਇਲਮੇ ਅਰੂਜ਼ ਕੀ ਆ ਗਜ਼ਲ ਕੀ ਆ ਗਜ਼ਲ ਕਿਵੇਂ ਕਹੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਦੂਜਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਅਧਿਐਨ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪੁਸਤਕਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਦੂਜਾ ਰਸਤਾ ਆ ਇਹ ਕੁਛ ਲੰਬਾ ਰਸਤਾ ਆ ਅਗਰ ਸਿੱਧਾ ਉਸਤਾਦ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖ ਲਈਏ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਸ਼ੋਰਟਕੱਟ ਰਸਤਾ ਆ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਔਰ ਜਲਦੀ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀਆਂ ਪੂਰਕ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਵਿਧਾਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਗਜ਼ਲ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਵਿਧਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਹਿਤਕ ਵਿਧਾ ਕੋਈ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਅਗਰ ਕਹਾਣੀ ਆਪਣੇ ਵਿਧਾਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਨਾਵਲ ਦਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਵਿਧਾਨ ਹੈਗਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੀਤ ਦਾ ਆਪਣਾ ਵਿਧਾਨ ਹੈਗਾ ਆ ਗਜ਼ਲ ਦਾ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਵਿਧਾਨ ਆ ਅਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਈ ਲੋਕ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਅਰੂਜ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਗਜ਼ਲ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਬੜੀ ਪ੍ਰਬਲ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਖਿਆਲ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਅਗਰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਅਰੂਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਦੇ ਅਧੀਨ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵਸ਼ਾਲੀ ਹੁੰਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵਕਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਿਵੇਂ ਸੰਗੀਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੋਈ ਸੰਗੀਤ ਸਿੱਖੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸੰਗੀਤ ਗਾਈ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਹ ਓਨਾ ਪ੍ਰਭਾਵਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਨਿਯਮਾਵਲੀ ਆ ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਵਿਧਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਜ਼ਲ ਦਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਵਿਧਾਨ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੰਪਲੈਕਸ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਸਧਾਰਨ ਨਿਯਮ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸਮਝਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਚੈਲੇਂਜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਗਜ਼ਲ ਵਿਧਾਨ ਦੀ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਤੋਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਗਜ਼ਲਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਰੂਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਉਹੀ ਅਰਬੀ ਅਰੂਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਵਾ ਅਤੇ ਉਹੀ ਫਾਰਸੀ ਉਹੀ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਤੋਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਵੇਂ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਡਰ ਕੇ ਉਹ ਤੋਂ ਦੌੜ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕਸੂਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕੁਛ ਸਮਝ ਲਓ ਸੋ ਕਾਲਡ ਉਸਤਾਦਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੂੰ ਗੁੰਝਲਦਾਰ ਬਣਾ ਰਹੇ ਆ ਬਣਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਹਦਾ ਸਰਲੀਕਰਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਸਰਲਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਸਮਝੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸੋ ਅਰੂਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਗਜ਼ਲ ਵਾਸਤੇ ਲਾਜ਼ਮ ਹੈ
तो ये ठीक है कि बहुत ज़्यादा अरूज सीखने की भी जरूरत नहीं पैंदी गज़ल कहन वास्ते। हाँ, अगर कोई ज़्यादा सीखना चाहता तो वो वास्ते भी कोई रुकावट नहीं है, जिन्ना मर्जी सीख ले, पर सिर्फ अरूज सीख लेना ये भी कोई मैं लगता बहुत बड़ी गल नहीं है। जिवें अलजबरा असी सीख लीए, अलजबरा काम ना आवे किते तो उहदा कोई अर्थ नहीं रह जाता। इस तरह अरूज सीख लीए, बथेरा फाइलातों आ जाए सानू, तो असी जिहड़ा उहदे अधीन अपने ख्याल नू मार लईए ते जिहड़ी शायरी है वह ना कर पाईए, तो मेरा ख्याल वह बड़ा भारी और बोझल गल हो जाती है। तो जे सिर्फ असी भाव की वह गल कर लईए तो उन्हूं किसी प्रबंध में ना रखिए भी वह प्रभावकारी नहीं रहिंदा। मैं समझता दोनों एक दूजे के नाल जुड़िया हुई गल्लां ने, तो शायर नू अरूज भी आना चाहिए उहदी लोड़ जिन्ना, तो उहदे कोले अपना ख्याल भी होना चाहिए। ते देखो जिथों तक कि है, हर दौर दे विच जिहड़े हैगे आ बहुत सारे व्यक्ति हुंदे आ जिहड़े किसी भी चीज़ नूं अगे लै के जांदे आ, ते साडी पंजाबी शायरी दे अंदर भी इस तरह के कई पड़ा आए आ। जिवें मैं हुणे जिक्र कर रहा सी कि गज़ल की गल कर रहा सी, तां गज़ल दे विच इक्को दौर आया जदों बड़ा सारा काम होना शुरू होया, चाहे वह अजीत वाले मंच की गल कर लवां जां उस तों बाद गज़ल मंच तैयार होया ते उहदे विच गज़ल दे उत्ते काम होया, बहुत सारे लोग उहदे नाल जुड़े। तो मैं पिछे जिक्र भी किया कुछ लोगों का, दीपक जतोई साहब होए, डॉक्टर जगतार होए, तो तख्त सिंह होए, या उन्हां दिनां विच ठाकुर भारती सीगे, चानण गोबिंदपुरी, तो होर उस दौर दे विच काफ़ी सारे, बाद विच दे दौर विच गुरदयाल रोशन होए, तो डी आर तवन सीगे, तो होर इस तरह बहुत सारे लोग जिहड़े है, बड़े नाम है जिहड़े मैं एकदम याद भी नहीं आउंदे, तो उन्हां लोगों ने वह काम किया और पंजाबी शायरी दे बड़ा अच्छा काम होया। तो उस तो बाद साहित सभावां दा भी बहुत बड़ा रोल रहा, इहदे विच केंद्रीय पंजाबी लेखक सभा का भी अपना एक स्थान रहा आ, तो अलग अलग साहित सभावां दे विच भी बहुत सारे काम होए। तो मेरा अपना साहित्यिक सफ़र जिहड़ा आ वो साहित सभा माछीवाड़ा तो ठीक तरह नाल शुरू होया, जिथे असी हर महीने जिहड़ा है वह एकत्रता करदे सीगे, तो अज भी चलती है वह, तो उत्थे बहुत सारे लेखक जुड़ते रहे, तो उहदे विच रचनावां दे दौर हुंदे, तो उन्हां रचनावां ते गलबात हुंदी है जी, तो उहदे विच कई नवें लोग भी आउंदे ते कई पुराने भी। मैं खास तौर पर जिक्र करना चाहाँगा सुरजीत खुरशीदी साहब, साढ़े भाषा विज्ञानी भी होए आ ते साढ़े साहित्यकार भी होए, उन्हां कोलों सानूं उस दौर दे विच बड़ा सीखण नूं मिलिया। ते मैं समझदा कि जिहड़ा तुहाडा प्रश्न सीगा उह कुछ इस तरह दा सीगा कि अज दे दौर विच किहड़े लोग आ जिन्हां दे विच संभावना नज़र आउंदी। इस तरह दे बहुत सारे लोग आ जिहड़े पंजाबी शायरी दे विच इस वक्त काफ़ी अच्छा काम कर रहे आ, गुणात्मक रूप दे विच भी और गुणात्मक रूप दे विच भी काफ़ी सारा सुधार आउंदा जांदा आ, ते साड़ी जिहड़ी शायरी आ उह विकसित हुंदी जा रही आ। और जे मैं खास तौर पर गज़ल की गल करा तो मैं समझदा कि उर्दू जुबान तो बाद पंजाबी ही एक वाहद जुबान है। ये गल मैं अगे भी बहुत बार करी है कि पंजाबी ही एक वाहद जुबान है जिन्हें इन्नी गंभीरता दे नाल गज़ल नूं अपनाया जिन्ना होर किसी ने नहीं अपनाया। सो पंजाबी दे विच गज़ल का जिहड़ा विकास है वह बहुत तेज़ी नाल होया। इस वक्त बहुत सारे साडे लिखण वाले आ जिहड़े वह गज़ल दे विच काम कर रहे आ, ते जिन्हां विच बड़ियां सारियां संभावनावां ने, अगर नाम मैं ना लवां क्योंकि बहुत सारे नाम हैगे आ जिहड़े लोग बहुत सारा काम कर रहे आ। देखो दो गल्लां ने इहदे विच, एक तो यह है कि तुसीं जिहड़ी गल कीती है डिजिटल हो जाण दी, ते उहदे नाल साडा जिहड़ा हैगा आपस विच बैठ के जिहड़ियां रचनावां सांझियां करन दा दौर आ जिहड़ा उह अगे नालों घट गया। पहली गल, ते जिवें
उर्दू के अंदर मुशायरे होंगे सी, पंजाबी दे विच भी बहुत बड़े बड़े कवि दरबार होंगे रहे जिन्हें बड़े इकट्ठ होंगे सी, ते लोग कविता सुनाउंदे सी और सुनने वाले भी सीगे, ते ओह हुण घटिया वा। ते दूसरी गल जिहड़ी हैगी आ कविता और गज़ल के संदर्भ में जिहड़ा प्रश्न हैगा वो कुछ इस तरह है कि पंजाबी दे अंदर कविता कहण वाले भी ओनी गिणती विच नहीं है जिन्ने गज़ल कहण वाले हैगे आ, चूँकि गज़ल दे अंदर जिहड़ा संगीत हैगा वो बहुत तेज़ी नाल प्रभावकारी हुंदा ते उहदा रिएक्शन भी बड़ी तेज़ी नाल आउंदा आ, ते कविता जिहड़ी हैगी आ वो ज़्यादातर पढ़न की चीज़ बन गई आ हुण दे दौर विच, क्योंकि प्रबंध रहित जिहड़ी कविता असीं कह सकदे आ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਵੱਧ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਸੁਣਨ ਸੁਣਾਉਣ ਨਾਲੋਂ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਕਾਰਨ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ। ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਗਜ਼ਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਵੀ ਕੁਛ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਇਆ ਆ ਬਨਿਸਬਤ ਦੂਸਰੀ ਕਵਿਤਾ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਰ ਸ਼ਾਇਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਯਾਰ ਗਜ਼ਲ ਕਹੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੰਗਾ ਆ, ਇੱਕ ਇਹ ਬਣ ਗਿਆ ਵਾ ਰੁਝਾਨ। ਸੋ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਇਸ ਰੁਝਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਅੱਛਾ ਨਿਕਲ ਪਾ ਰਿਹਾ ਆ। ਖੈਰ ਹੋ ਵੀ ਰਿਹਾ, ਕਾਫੀ ਅੱਛਾ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਆ, ਕਾਫੀ ਗੰਭੀਰ ਗਜ਼ਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਕਤ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਦੇਖੋ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਨਾ ਸਿਰਫ ਪੰਜਾਬੀ ਬਲਕਿ ਇਹ ਖਤਰਾ ਸਾਰੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਖੇਤਰੀ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਖਤਰਾ ਜਾਂ ਖਦਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਆ ਕਿ ਕੁਛ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫੈਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਾਂ ਸਮਝ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਫੈਸ਼ਨ ਜਿਹਾ ਬਣਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਦੂਜੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਖੇਤਰੀ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਉਦਾਹਰਣ ਦੇ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਰਦੂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਭਾਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬੜੀ ਘੱਟ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਵਾਮ ਦਾ ਐਡਾ ਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਹਕੂਮਤਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਐਡਾ ਬਹੁਤਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰੋਲ ਨਹੀਂ ਨਿਭਾ ਰਹੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕਿੰਨੀ ਦੁੱਖ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣੀ ਮਨ੍ਹਾ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਜਿਸ਼ਾਂ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਸਾਜਿਸ਼ਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੀਆਂ। ਅਤੇ ਪਰ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸਿਰਫ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਇਸ ਵਕਤ ਫੈਲੀ ਹੋਈ, ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਘਬਰਾਹਟ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅਤੇ ਦੇਖੋ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਅਤੇ ਪਰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਯਤਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬੀ ਲਿਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਯਤਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਏਡੀ ਛੇਤੀ ਉਹਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵਧੇ ਪ੍ਰਫੁੱਲਿਤ ਹੋਵੇ। ਦੇਖੋ ਸ਼ਾਇਰੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੋਸਤ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਅੱਛੀ ਆ, ਅਤੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਵੀ ਦਰਬਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾਣਾ ਆਉਣਾ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨਮਾਨਿਆ ਵੀ। ਦੀਪਕ ਜਤੋਈ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਸਟੇਜ ਉੱਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਘਟਨਾਵਾਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਗਜ਼ਲ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ ਅਤੇ ਦੀਪਕ ਜਤੋਈ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਮੰਡਲ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਆ ਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਜੱਫੀ ਪਾਈ। ਅਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕੁਲਵੰਤ ਨੀਲੋਂ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਗਜ਼ਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣੀ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਗਜ਼ਲ ਕਹਿਣੀ ਬੜਾ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਪਰ ਇੰਨੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸੂਰਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਗਜ਼ਲ ਨੂੰ ਨਿਭਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ। ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਸੁਰਜੀਤ ਰਾਮਪੁਰੀ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬੜੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕੀਤਾ।
तो चूंकि मैं एक बेनती पहला की है कि साहित्य सभा माछीवाड़ा के नाल मैं बड़ी शिद्दत दे नाल उहदी पहला तो 85 तो मैं जुड़े आ रहा अज भी जुड़िया होया तो साहित्य सभा के सारे साथियों को यह लगता सीगा कि मेरी कोई किताब आनी चाहिए है। हालांकि मैं कोई बहुता गंभीर नहीं सीगा इस मामले बारे तो बार बार साथियों के कहने खरड़ा भी तैयार किया तो फिर खरड़ा भी एक दो साल इदा ही पिया पुया रहा तो मैं टालदा टूलदा रहा तो फिर जो ये चेतना प्रकाशन फॉरम के आया तो सतीश गुलाटी भी उदो माछीवाड़े आया करते थे तो वो एक बारी बड़ी गंभीरता दे नाल आए तो कहते भी मैं खरड़ा लैके जाना चलो खरड़ा लै गए तो इस तरह ये किताब जी मेरी पहली किताब आकाश गंगा वो होंद दे विच आई ते पर उस तो बाद भी हुण बहुत सारे साल बीत गए आ ते हुणे दा पिछे जे दूसरा एडिशन भी छपिया आ साडे उत्ते पर दा जां समाज दा जां मुआशरे दा जां बाहरली दुनिया दा प्रभाव व्यक्ति दे उत्ते पैंदा और उही व्यक्ति का व्यक्तित्व बनाउण दे विच अपना एक रोल अदा करता है। तो मैं समझदा कि इस तरह शायर दे उत्ते भी जिहड़ा हैगा उह समाज दा समाज दीआं विसंगतियां दा समाज दीआं चंगीआं गल्लां दा माड़ीआं गल्लां दा प्रभाव पैंदा है। समाज जो कुछ हो रहा है चंगा हो रहा माड़ा हो रहा वह प्रभाव शायर कबूलदा तो उहदे विच्चों ही उहदी शायरी जिहड़ी हैगी उह जन्म लैंदी है। उहदे विच उहदा अपना भी एक चिंतन हुंदा है ते समाज का भी प्रभाव था। दोनों गल्लां एक दूजे दीआं पूरक ने मैं समझदा हाँ दोनों गल्लां दे सुमेल नाल ही शायरी पैदा हुंदी है मैनूं लगदा इत्थों तक। दो गल्लां ने एक तो यह हैगा कि समाज दे विच की वापर रहा वा जां उहदी निजी जिंदगी दे विच की वापर रहा वा उहनां चीज़ां का प्रभाव वो किवें कबूलदा जिवें तुसीं कहा कि कवि जिहड़ा हैगा संवेदनशील प्राणी हुंदा आ वाकई जो संवेदनशील वध पर संवेदनशील प्राणी हुंदा आ तो उन्हां चीज़ां का प्रभाव उहदे उत्ते पैंदा। दूसरा है कि उसकी उस वक्त अवस्था की आ उसकी मानसिक अवस्था की आ तो एक चीज़ नूं इक्को वेले कोई व्यक्ति होर तरह नाल लै सकदा दूसरे वेले किसी होर तरह नाल भी महसूस कर सकदा है। सो उहदी अवस्था और उत्ते पैण वाला प्रभाव जदों ये चीज़ां एक सेध विच हुंदियां ने तां फिर मैनूं लगदा कि कोई जिहड़ी रचना हैगी आ इस तरह की उत्पन्न हुंदी आ। जिहड़ा गज़ल है ना जिथों तक गज़ल का मूल सरोकार जिहड़ा है वह मुहब्बत उस सरोकार दे नाल जुड़ के फिर वह फैलदी आ गज़ल निज तो पर तक का जिहड़ा उहदा सफ़र आ उह ही सफ़र वा कि अपने मूल सरोकार तो पहलां तो वह निजी मुहब्बत की गल करती है लेकिन फिर पूरे सारे समाज की मुहब्बत की गल करती है फिर वो मानवी गुणा की गल करती है समाज में चंगेरा बनाने वाले पासे जाती है तो सारे सरोकार समाविष्ट हो जाते हैं। अगर असी गज़ल के अंदर पकड़ के कोई चीज़ पावांगे कोई सिद्धांत पकड़ के पावांगे तो एक ओपरी गल होएगी। मैं समझदा हाँ चाहे प्रगतिवाद की गल भी करिए हुण बहुत सारी शायरी जिहड़ी है उहदे विच प्रगतिवाद हैगा आ पर अगर वह गज़ल के पैटर्न के हैगा वो मूल सरोकारा के नाल जुड़ के हैगा फिर वह अंदोलित करता फिर वह सुनने वाले भी पढ़ने वाले भी अंदोलित करता है। अगर असी कोई सिद्धांतक दो और दो चार वाली गल लैके कोई गज़ल लैके आने तो मैं समझता वह काल जी रचना नहीं होंगी है वह एक प्रतिकरम तो जरूर हो सकता किसी चीज़ का या एक ओपरी जी गल तो हो सकती है लेकिन वह मूल सूत्र की है मूल सूत्र जिहड़ा हैगा अगर उस तो परे हो के गज़ल चलती है तो मैं समझदा उन्नी प्रभावकारी नहीं हुंदी है। तुसीं मुहब्बत की गल भी गज़ल च कर सकते हो समाज दीआं सारीआं गल्लां समाजिक विसंगतियां दीआं गल्लां कर सकते हो तुसीं आर्थिक ना बराबरी की गल भी कर सकते हो तो समाजिक ना बराबरी दीआं गल्लां कर सकते हो बड़ियां गल्लां उहदे विच हो सकदियां ने सारीआं चीज़ां अपने कलावे च लै सकदी आ गज़ल पर उहदा जिहड़ा मूल सूत्र वा अगर उस तो तोड़ के असीं गज़ल कहण की कोशिश करांगे तो उन्नी प्रभावकारी नहीं होएगी ये मेरा अपना कहना है।
ਹੋਵੇ।